नमस्कार, हमारे नए सेशन में आप सबका स्वागत है। तो जीरो टू हीरो प्रोग्राम है और मैं अपनी वाइफ को शुरू से डांस सिखा रहा हूँ और हमने शायद 14-15 क्लासेस कर लिए हैं। आज हमारी नेक्स्ट क्लास है और इसमें हमने एक सॉन्ग भी कंप्लीट कर लिया है। बेसिक से शुरू किया था, फिर एक सॉन्ग किया था, उसके बाद ये दूसरा सॉन्ग चल रहा है बन्नी। इसके बाद फिर एक नया सॉन्ग और करेंगे, करते जाएंगे जब तक आप हीरो ना बन जाए। और इसकी प्रैक्टिस वीडियो में डाल दूंगा इनके चैनल पे। इनका एक कुकिंग चैनल है, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना। रोज सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं उसके भी। प्रैक्टिस वीडियो आपको वहां मिल जाएगी क्योंकि इस वीडियो में हम सॉन्ग के साथ करेंगे, लेकिन एक एक स्टेप करेंगे। वहां पे आपको एक साथ स्टेप मिल जाएंगे सॉन्ग के साथ। ठीक है, तो शुरू करते हैं बन्नी का ट्यूटोरियल। और बेसिक हमने सिखाया था, अगर आपने नहीं सीखा तो वो सीख लेना। आवाज मेरी थोड़ी सी आज खराब है, थोड़ी तबीयत इसलिए है, तो थोड़ा सा कोऑपरेट कर लेते हैं। तो शुरू करते हैं। देखिए हमारी जो लाइन थी, केसर की थे क्यारी लागो रंग भरी से थाली सा, है ना। मेरे बोल थोड़े ऊपर नीचे हो सकते हैं वो, क्योंकि मुझे गाने याद नहीं रहते। अब आएगा खूब चाव सो निरखा थाने चाल थारी मतवाली सा। ठीक है, मतलब क्या है कि तुमको बहुत ही चाव से देखते हैं कि तुम्हारी चाल जो है वो मतवाली है। ठीक है, तो चाव क्या होता है? देखो चाव नीचे से उठाएंगे, चाव उभरता है ना, चाव उभरता है। ये हाथ नीचे लगाएंगे क्योंकि नेक्स्ट जो स्टेप आएगा इसी से रिलेटेड है। खूब चाव सा, ठीक है। फिर यहीं से निरखा थान, देखना जैसे किसी चीज को देखते हैं। देखिए फिर से खूब चाव सो निरखा थान। अब हाँ, इतना आगे सब। अब हमने बेसिक किया था, आगे चलने वाला याद है? 1 2 3 4 1 2 जो किया था ना। अब देखो उसी बेसिक पे हम थोड़ा सा हल्का सा चेंज करने की कोशिश करेंगे। नहीं होगा तो फिर हम आसान आ जाएंगे। हाथ पीछे पीछे रख लेना, इस तरीके से, इस तरीके से। ठीक है, अब ये पैर चलेगा, एक बार पैर चलाना। देखिए 1 2, फिर से 1 पे भी आएगा, 2 पे भी आएगा। 1 2 3 4, बस। अब 1 2 पे करना क्या है कि मतवाली चाल दिखाएंगे। तो मतवाली चाल के लिए हल्का सा थोड़ा सा एफर्ट डालना पड़ेगा। अगर ये पैर चल रहे हैं, नहीं, अगर हम ये पैर चल रहे हैं तो ये शोल्डर आएगा। ठीक है, कैसे? 1 2 3 4, डबल डबल पैर आएगा। फिर से रेडी, स्टार्ट। 1 2 3 4। शाबाश। कंधा अपोजिट करना है, मतलब विपरीत दिशा का हमने, जैसे पैर ये कर रहे हैं तो कंधा ये आएगा सामने में। रेडी, स्टार्ट। 1, कंधा विपरीत दिशा का आएगा। रेडी, स्टार्ट। 1 2 3 4। आया नहीं, फिर से करके दिखा एक बार। चलो 1, ऐसे पैर निकलेगा, कंधा उसके साथ निकलेगा। कैसे? 1 2 क्यों गए? आगे वो आगे लेकर चलना। देखो एक बार मेरी बात सुनो। एक बार आपका देख लेते पहले। 1 2 3 4, बस। कितना आसान है। हाँ जी। कैसे? 1 2 3 4। शाबाश। फिर से करेंगे। अगर कोशिश करेंगे तो क्या नहीं हो सकता। रेडी, स्टार्ट। 1 2 3 4। वेरी गुड। प्रैक्टिस करते रहना। अब बोल क्या थे? खूब चाव सो निरखा थाने चाल, चाल थारी मतवाली सा, है ना। जैसे हाथी चलता है ना मतवाली चाल में, जैसे चलता है ऐसे मतवाली चाल में, वैसे हमने चाल मतवाली। खूब चाव सो पे 1 2 3 4 5, उल्टा कर रहे हो। 5 6 7 8। ठीक है, प्रैक्टिस करते हैं। रेडी, स्टार्ट। 1 2 3 4 5 6 7 8। शाबाश। फिर से करो। रेडी, स्टार्ट। इसको नीचे से चाव, नीचे से ऊपर चढ़ता, चाव चढ़ना है ना। रेडी, स्टार्ट। खूब चाव सो निरखा थाने चाल थारी मतवाली सा। अपोजिट। ठीक है, म्यूजिक के साथ करें।
मनदीप जी म्यूजिक चला दीजिए। आज मनदीप जी हमारे साथ है, लास्ट टाइम मनदीप जी हमारे साथ नहीं थे, सो गए थे। यारी लागो रंग बनी थे थारी सा खूब जाओ सोने खाखा ने झाल थारी मतवारी। एक बार फिर से ये प्रैक्टिस कर लो तब अच्छे से आ जाएगा, प्रैक्टिस के साथ आएगा। रेडी? हाँ जी। केसर थे यारी लागो रंग बनी थे थारी सा खूब जाओ सोने खाखा ने झाल थारी मतवारी। आगे करो। हाँ जी आगे। केसर ये खूब चाव सोने का था, बन्नी थारा केस है कावड़ का ये ना मनदीप जी, ये बात थोड़ी सी लाइन सुना। केस केस ये सोने खाखा ने झाल थारी मतवारी। केस कमरदार केश बोलेगा ना, देखिए केश मतलब बाल, ऐसे ही होगा शायद। हाँ जी। यहाँ से बाल जैसे औरतें जो है बाल एक तरफ सुखाती हैं, आपने देखा होगा। हाँ जी करती हूँ। मैं देखता हूँ औरतें एक तरफ बाल सुखाती हैं, ऐसे कैसे 1 2 3 4 अच्छा, ऊपर से नीचे से। लंबे बाल दिखाने, औरतों के लंबे बाल भी माने जाते हैं। 1 2 3 नीचे लिखेंगे 4 यहाँ तक लिखेंगे। ठीक है इतने लंबे। रेडी? 1 2 3 4 पैर चला के करेंगे कैसे 1 2 3 4 केस का बंडा। अच्छा बाल हमने दिखा दिए खुले बाल है, अब दिखाएंगे चोटी। देखो 1 2 ऐसे 1 देखो कबूतर है, कबूतर उसको पकड़ना है। हाँ कैसे पकड़ो कबूतर को? ऐसे, फिर ऐसे साइड में, बस साइड में कबूतर पकड़ना। कैसे पकड़ना? 5 6 एक बार 5 6 7 8 ये चोटी बनानी, चोटी बना दी, चोटी गूंथ दी, ठीक है। इसको लगा कबूतर पकड़ना, कबूतर पकड़ना, कबूतर पकड़ना, आसान सिंपल। पहले बाल खुले बाल, ठीक है, फिर चोटी, बस चोटी आया हम चोटी कर लेंगे, चोटी हाँ चोटी, चलो ठीक है चल जाएगा। केस वाला एक बार काउंटिंग के साथ करते हैं। रेडी स्टार्ट 1 2 3 4 5 6 7 8 5 कंप्लीट 7 कंप्लीट 5 6 7 8 कैसे चल जाएगा। अब एक बार बोल बोलूंगा उसके साथ करेंगे। रेडी स्टार्ट। बनी धारा केश है कामण गारा, बनी धारा केश है कामण गारा। अब सारा करते हैं जो मैंने पहले से कहा था, खूब चाव। खूब चाव से। रेडी स्टार्ट। खूब चाव सो निरखा थाने चाल थारी मत वाली। अब एक बात ध्यान देना, एक तो पैरी आएगा, एक बार आओ आगे पीछे मत जाओ, आगे आओ, पैरी आएगा। देखो मेरे पास इधर चले थे तो ये पैर आएगा, इधर चले थे तो ये पैर आएगा, सिंपल है। अब हम आगे आ गए है ना, तो अब हमने पीछे चलना है केश वाला करते करते। ये भी आप ध्यान रखना, स्टेज पे अगर आप कोई स्टेप करते हुए आगे आ जाओ तो नेक्स्ट स्टेप में आपको पीछे जाना होता है। कैसे? केश कामन गारा, ये साइड में लेके जाना, देखो यहाँ से लेके यहाँ तक। बनी थारा केश है कामन गारा, बनी थारा केश है कामन गारा। क्लियर? म्यूजिक चले। हाँ जी। मंदिर जी संगीत दीजिए। अच्छा जब यहाँ पर अपने इस पाँव से चले गए फिर ये ऐसे ऐसे नॉर्मल आ जाएंगे। नॉर्मल करते हैं, चला दीजिए। केसर थे प्यारी लागो रंग बनी थे थारी सा खूब जाओ सोने खाखा ने झाल थारी मतवारी। केसर कमरदारा, केसर कमरदारा। ठीक है, हाँ जी। आगे बढ़े। जी हाँ जी। प्रैक्टिस की जरूरत नहीं, प्रैक्टिस तो घर पे कर ही लोगे। 1 वीक में एक बार क्लास आती है तो 1 वीक प्रैक्टिस का ही मिलता है। मारो तो मन उलझाए, ये आएगा है ना, तो मन भी आए और उलझना भी आए। उलझना मतलब
बांधते ऐसे, पता नहीं होता है। उलझाना क्रॉस, उलझाना उलझाना उलझाना। इस तरह में और भी क्या था शायद किसी ने। 1 2 3 4 उलझाना करना। रेडी स्टार्ट। 1 2 3 4 मारो तो मन उलझाए, मारो तो मन उलझाए। नेक्स्ट लाइन क्या थी बंदी थी, बात सुनाएंगे आप? मारो तो चाइल्ड पॉडकास्ट करते हैं बनी, फिर वही आता है। एक बार सुना दो ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। मारो तो मन उलझाए, मारो तो मन उलझाए। नेक्स्ट और सिखा दो क्योंकि ज्यादा फिर से देखो, मारो तो मन उलझाए। अब नेक्स्ट आसान है। बन्नी थारी आँखें हैं, ये देखो उंगलियां से। अच्छा हाँ, अब आँखों पे अच्छा आ गया। हाँ जी। ये देख लीजिए, एक बार मैं नजदीक से दिखा दूं, हाथ ऐसे कर लेना, ऐसे कर, ठीक है। ये आपने आइस पे से शुरू करना है। बन्नी थारी आँखें हैं, अब सुंदर दिखाना है। बन्नी की आँखें सुंदर है, मतवाली, ठीक है। फिर से बन्नी थारी आँखें हैं मतवाली, रिपीट, आँखें हैं मतवाली, ठीक है। कैसे? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। इसके बाद एक मिनट ऐसे हाँ चल जाएगा, कोई बात नहीं। अब ऐसे भी कर सकते हैं और सिंपल इसको बाहर प्रैक्टिस करोगे तो अपने आप हो जाएगा। देखो दो तरीके हैं, एक तो ऐसे ऐसे कर लो या फिर आराम से निकाल लो, ठीक है। फिर ऐसे करो, फिर आराम से निकालो, फिर ऐसे करो। इसके बाद मारो तो मन बहका, ये हमने किया था पहले, वो वाला जो किया था। सिंपल खड़े खड़े करना, वो करना, मारो तो मन बहकाए। लंबा स्टेप हो गया है, एक बार करते हैं। मारो तो मन उलझाए, बन्नी थारी आँखें हैं मतवाली, बन्नी थारी आँखें हैं मतवाली, मारो तो मन बहकाए। मन उलझाए ऐसा था, मन को उलझाना मतलब उलझना, मतलब उलझता कब है? जब दो चीजें आपस में मिल जाती है तब उलझता है। दोनों हाथों को उलझाना है। और बहकना मतलब बहकना, काबू ना रहना। अब एक बार आज वाला सारा मैं रिवाइज करवाता हूँ, शुरू से जो अपन ने क्या था। खूब चाव सो निरखा थाने, चाल थारी मतवाली सा, बनी थारा केश है कामण गारा, बनी थारा केश है कामण गारा, मारो तो मन उलझाए, बनी थारी आँखें है मतवाली, बनी थारी आँखें है मतवाली, मारो तो मन बहकाए। थोड़ा याद रखना पड़ेगा, बोल तो सकते हैं कभी कभी, प्रैक्टिस करोगे तो बोलना भी ठीक हो जाएगा। चलिए गड़बड़ी, मेरा दिमाग में ये बात आई थी कि लंबा म्यूजिक तो कभी कॉपीराइट ना लग जाए। बहुत लंबा स्टेप हो गया ना, पूरा मुकड़ा गया तो साथ में काउंटिंग करनी पड़ेगी, कॉपीराइट का इशू हो जाता है। तो सीखने वालों को आसान भी रहती है, सामने से करके उनका राइट आता है। आप लोग लेफ्ट भी कर सकते हैं, राइट भी कर सकते हैं। एक बार फिर से करते हैं। हाँ, बीच में हल्का सा कहीं कहीं मिस हो जाता है दिमाग में।
आगे करवाएं, देखना एक बार करवा सकते हैं, करवा सकते हैं। इसके बाद रिपीट आएगा, कौन से वाला रिपीट आएगा? बन्नी थारो ना, वो जो मुखड़ा आया था ना, कौन सा था? नजर ना लग जाए, वो था बन्नी थारो चांद सरी सो मुखड़ो, कोई नजर नहीं लग जाए, बन्नी थोड़ा हड़वे हड़वे चालो, कोई मोच नहीं पड़ जाए, ये आएगा। इसके बाद फिर नेक्स्ट अंतरा शुरू होता है कि बोल थे उसके, बन्नी थड़ी जब पायलड़ी बाजे, बन्नी थड़ी जब पायलड़ी बाजे, ये वाला आएगा। ठीक है, तो सीधा वहीं से स्टार्ट करते हैं। मुखड़ा है वो रिपीट है, वो हम करवा चुके हैं, अब देख लेना, प्रैक्टिस की वीडियो इनके चैनल पे मिल जाएगी, या फिर इसके पहले वाले जो 2 क्लासेस हैं वो बन्नी से स्टार्ट है। तो नीचे से देखो, पायल नीचे 1 2, इसके साथ पैर उठाएंगे 1 2, बिल्कुल अगले पास कैसे 1 2, ठीक है, फिर 3 ऐसे 3 4, बजाना आवाज, छन छन की आवाज। ठीक है, इसको ऐसे करो, आमने सामने देखो ऐसे, ठीक है, साइड में करो। अब एक आगे यहां से ऐसे नहीं करना, ये हिलाना। हाँ 3 4, फिर से देखो, रेडी 1 2 3 4 5 6 7 8, कमान चलेगी, रेडी स्टार्ट। बन्नी थारी जद पायलड़ी बाजे, बन्नी थारी जद पायलड़ी बाजे, कहां से? यहीं से, रेडी स्टार्ट। बन्नी थारी जद पायलड़ी बाजे, बन्नी थारी जद पायलड़ी बाज। एक बार ये स्टेप करते हैं म्यूजिक के साथ, सिर्फ ये करेंगे, सारा करेंगे ना तो फिर वो क्या है, कॉपीराइट वाला इशू बन जाएगा। एक बार ये स्टेप करते हैं, पूरा देखो, तो इनके चैनल पे जाके देख लेना, वीडियो आने के नेक्स्ट डे फिर हम डालते हैं। चला थोड़ा हड़वे हड़वे चालो, कोई मोच नहीं पड़ जाए, की बाता थारी मन है प्रेम को झरनों सा, कांच के पासों 10 सेकंड काट दिया करो आगे, ताकि वो लगातार गाना कंटिन्यू हो। चलो शर्मा जावे ऐसो रूप सजीलो, बन्नी थारी जद पायलड़ी बाजे, बन्नी थारी जद पायलड़ी बाजे, आगे क्या है? मारो तो मन हर्षाए, बस मारो तो मन हर्षाए। मन वही। अब देखो, मन तो वही आएगा, है ना? तो इसमें हम अलग अलग करेंगे, मारो तो मन हर्षाए, 4 पॉइंट करेंगे, 1 2 3 4। मैं कुछ और चलाने लग गया, हाँ जी जी तो चल रहे थे, पैर कुछ और बना देंगे। नहीं, हाँ ठीक है, बिगिनर में ये भी दिक्कत आती है कि स्टेप के कहीं कुछ बनने लग जाता है अपने आप, थोड़ा कंट्रोल करना जरूरी है। रेडी स्टार्ट 1 2 3 4, मारो तो मन हर्षाए। ठीक है, पायल क्या था? जब पायलड़ी बाजे, रेडी। बन्नी थारी जब पायलड़ी बाजे, बन्नी थारी जब पायलड़ी बाजे, मारो तो मन, अलग अलग मारो, देखो मारो पे भी ऐसे, क्योंकि मेरा मन हर्षाए, याद रहेगा, पायल से। रेडी स्टार्ट। बन्नी थारी जब पायलड़ी बाजे, बन्नी थारी जब पायलड़ी बाजे, मारो तो मन हर्षाए। थोड़ा प्रैक्टिस करने लगेगा, मुझे ये सॉन्ग चला सकते हैं। जावे ऐसो रूप सजीलो, बन्नी थारी जद पायलड़ी बाजे, बन्नी थारी जद पायलड़ी बाजे, मारो तो मन हर्षाए, बन्नी थारी। एक बार सारा मैं रिवाइज करवा देता हूँ, म्यूजिक के साथ सारा नहीं करेंगे, म्यूजिक के साथ अभी कैसे आएंगे। ठीक है, एक बार सारा आज से हमने जो किया था, खूब चाव सो निरखा था ने, चाल थारी मतवाली सा। बन्नी थर केश, इतना झुकने की जरूरत नहीं, साइड में फेस सामने रखो, क्योंकि आप ऑडियंस को दिखा रहे हो ना, तो कनेक्टिविटी जरूरी है।
बनी थारा केश है कामणगारा, बनी थारा केश है कामणगारा, मारो तो मन उलझाए। बनी थारा आँख्या है मतवाली, बनी धरी आँख्या है मतवाली, मारो तो मन बहकाए। फिर रिपीट आ जाएगा, ठीक है। रिपीट के बाद फिर यहाँ से स्टार्ट होगा। बनी थारी जब पायलड़ी बाजे, बनी थारी जब पायलड़ी बाजे, मारो तो मन हर्षाए। ठीक है, तो ये स्टेप्स मैंने सिखा दिए। नेक्स्ट क्लास में ये कंप्लीट हो जाएगा, है ना। 2-4 स्टेप्स रहते हैं, शायद वो कंप्लीट हो जाएंगे नेक्स्ट क्लास जब आएंगे तो। और इसकी जो प्रैक्टिस की वीडियो वो इनके चैनल पे मैं डाल दूंगा, उसका इनका चैनल को आप ढूंढोगे कैसे, उसका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे आपको इनके चैनल का लिंक मिल जाएगा। आप वहाँ पे क्लिक करना तो आपको मिल जाएगा। लिख दूंगा माई वाइफ्स यूट्यूब चैनल, आप उस पर क्लिक करोगे, जाओगे तो वहाँ पे जो आज वाली प्रैक्टिस वीडियो ये भी, और पहले वाली जो प्रैक्टिस वीडियो वो भी, और पहले वाली जो डांस की वीडियो थी वो भी, उस वीडियो को भी आपका बहुत अच्छा प्यार मिल रहा है, उसके लिए आप सबका आभार, धन्यवाद। तो नेक्स्ट क्लास में फिर मिलते हैं इस गाने को कंप्लीट करने के लिए। जब तक के लिए आप सबको नमस्कार।